बहुत कॉमन है खांसी जुकाम, तो कब एक पेरेंट को अलार्मिंग साइन समझना चाहिए कि ये एक कोई कॉमन कोल्ड नहीं है? इस चीज़ के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपने पूछा है कि अगर बच्चे को हल्की खांसी है या माइल्ड फीवर है और वो 3 to 4 डेज़ के अंदर सेटल हो गया है, दैट मीन्स इट इज़ नॉर्मल वायरल इन्फेक्शन। बट इन केस अगर बच्चे को हाई ग्रेड फीवर है, बच्चा फीड रिफ्यूज़ कर रहा है, कॉन्टिन्यूस वॉमिटिंग है, ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी हो रही है, या अगर छोटे बच्चे के केस में अप्रोप्रिएट फीड नहीं ले रहा है या लेसर यूरिन आउटपुट है, तो ये अलार्मिंग सिचुएशंस है जिसमें उनको अपने पीडियाट्रिशियन को विजिट ज़रूर करना चाहिए।